हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आपका मेरे चैनल AR केमिस्ट में। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और दवाइयों के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ज़्यादा समय न लगाते हुए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। आज का हमारा टॉपिक होगा टॉसेक्स सिरप। दोस्तों, टॉसेक्स सिरप खांसी और सर्दी नामक दवाओं के वर्ग से संबंधित है, जिसका उपयोग मुख्य रूप से सामान्य सर्दी या ऊपरी श्वसन एलर्जी से जुड़ी सूखी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। खांसना वायु मार्ग से परेशान करने वाले पदार्थों जैसे एलर्जी, बलगम या धुआं को साफ करने और संक्रमण को रोकने का शरीर का तरीका है। खांसी दो प्रकार की होती है, सूखी खांसी और सीने में खराश वाली खांसी। सूखी खांसी गले में चुभन पैदा करती है और इससे कोई चिपचिपा या गाढ़ा बलगम नहीं निकलता है, जबकि सीने में खराश वाली खांसी का मतलब है कि वायुमार्ग को साफ करने में मदद करने के लिए बलगम या थूक का उत्पादन होता है। टॉसेक्स सिरप दो दवाओं का एक संयोजन है, कोडिन और ट्राइप्रोलिडाइन। कोडिन कफ सप्रेसेंट के वर्ग से संबंधित है, जो मस्तिष्क में ओपियोइड रिसेप्टर को अवरुद्ध करता है, जो खांसी पैदा करता है, जिससे खांसी की इच्छा कम होती है। ट्राइप्रोलिडाइन एंटीहिस्टामाइन के वर्ग से संबंधित है, जो हिस्टामाइन की क्रिया को अवरुद्ध करके काम करता है। हिस्टामाइन एक ऐसा पदार्थ है जो एलर्जी का कारण बनता है। दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें, जिससे मेरी किसी भी नई वीडियो की जानकारी आपको पहले मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।